गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों, आपणे धोरण 6 માં ગણિતમાં કાલના લેક્ચરમાં આપણે થોડાક સ્વાધ્યાય 11.5 નો ક્વેશ્ચન નંબર 1 કમ્પ્લીટ કરેલ. આપણે જોઈએ ક્વેશ્ચન નંબર 2 કે નીચે આપેલા કોષ્ટકના ત્રીજા સ્તંભની વિગત પૂર્ણ કરો. આપણને આપેલું છે એક સમીકરણ, આપેલું છે ચલની કિંમત આપેલી છે અને જોવાનું છે કે સમીકરણ છે સંતોષાય છે કે નહીં. સમીકરણ સંતોષાવું એટલે ડાબી બાજુ અને જમણી બાજુ બંનેની કેવી મળવી પડે, જવાબ છે એ સરખો મળવો છે. તો આપણે પેલા પહેલો દાખલો ગણીએ. એ આપણને આપેલું છે 10y = 80 અને વાયની કિંમત આપણને આપી દીધી છે 10. તો 10y = 80 અને વાયની કિંમત તમે જયારે 10 લ્યો છો તો પેલા ડાબી બાજુ લખીએ, બરાબરની આ બાજુને ડાબી બાજુ કહેવાય અને બરાબરની આ બાજુ તો જમણી બાજુ. ડાબી બાજુ આપણને આપી છે 10y, વાયની જગ્યાએ કેટલા મૂકશું 10, તો 10 × 10 10 × 10 = 100. અહીંયા જમણી બાજુ આપણને 80 આપી છે, અહીંયા 100 મળે છે, તો નોટ ઇક્વલ ટુ જબા. તો તેથી ડાબી બાજુ અને જમણી બાજુ બંને સમાન થતી નથી, તો તેથી અહીંયા લખવાનું, તેથી સમીકરણ સંતોષાય નહીં, સમીકરણ સંતોષાય નહીં. ચલો પેલો દાખલો થઈ ગયો. બીજું જોઈએ. બી આપણને આપેલું છે 10y = 80 અને વાયની કિંમત આપણને આપેલી છે 8. તો આપણે ડાબી બાજુ લખીએ કે ડાબા બરાબર 10y, વાયની જગ્યાએ કેટલા મૂકશું આપણે 8, તો વાયની જગ્યાએ 8 મૂકો તો 10 × 8 10 × 8 = 80. તો ડાબી બાજુ અને જમણી બાજુ બંને કેવી થઈ ગઈ, સરખી થઈ ગઈ. તો અહીંયા આપણે લખીએ ઇક્વલ ટુ જબા. ડાબી બાજુ અને જમણી બાજુ બંને સરખી છે તો આપણે શું લખશું, તો તેથી સમીકરણ સંતોષાય છે, સમીકરણ સંતોષાય છે. ચલો બીજા દાખલામાં બધાને ખબર પડી. ત્રીજો દાખલો જોઈએ. સી આપણને આપેલું છે 10y = 80 અને વાયની કિંમત આપણને કેટલી આપેલી છે 5. વાયની કિંમત 5 છે તો આપણે જોઈએ ડાબી બાજુ આપણને શું આપી છે, તો ડાબા બરાબર 10y, વાયની જગ્યાએ કેટલા મૂકશું 5, તો શું આવશે 10 × 5 10 × 5 = 50. તો 10 × 5 = 50, અહીંયા જમણી બાજુ 50 મળી, અહીંયા છે 80 મળે છે, તો ડાબી બાજુ ને જમણી બાજુ બંને સરખી નથી, તો નોટ ઇક્વલ ટુ જબા. ડાબી બાજુ ને જમણી બાજુ જો સરખી નથી તો તેથી અહીંયા શું લખશું, સમીકરણ સંતોષાય નહીં, તો સમીકરણ સંતોષાય નહીં. ચલો ત્રીજા દાખલામાં ખબર પડી. ચોથું, ડી આપણને આપેલું છે 4L = 20 4L = 20 અને L ની કિંમત છે 20, તો L = 20. ડાબી બાજુ લખો, ડાબા બરાબર આપણને શું આપેલું છે 4L, L ની જગ્યાએ 20 મૂકો તો 4 × 20 20 × 80. ડાબી બાજુ ને જમણી બાજુ સરખી થાય છે, તો ડાબી બાજુ ને જમણી બાજુ છે એ સરખી થતી નથી, તો નોટ ઇક્વલ ટુ જબા. ડાબી બાજુ ને જમણી બાજુ જો સરખી નથી તો તેથી સમીકરણ સંતોષાય નહીં, તો અહીંયા લખીએ સમીકરણ સંતોષાય નહીં. ચલો ડી સુધી ખબર પડી. આપણે ઈ દાખલો જોઈએ. તો ઈ દાખલામાં આપણને આપેલું છે 4L = 20 અને L ની કિંમત આપેલી છે 80, તો L = 80. 4L = 20, L = 80. પેલા ડાબી બાજુ લખો, તો ડાબા બરાબર 4L, L ની જગ્યાએ કેટલા મૂકશું 80, L ની કિંમત 80 છે, તો 80 × 8 = 32, તો કેટલા મળ્યા 320. અહીંયા ખાલી 20 છે, અહીંયા 320 છે, તો ડાબી બાજુ ને જમણી બાજુ સરખી થાય, ડાબી બાજુ ને જમણી બાજુ સરખી નથી, તો નોટ ઇક્વલ ટુ જબા. નોટ ઇક્વલ ટુ જબા હોય તો સમીકરણ સંતોષાય નહીં, તો અહીંયા લખીએ સમીકરણ સંતોષાય નહીં, સમીકરણ સંતોષાય નહીં. ચલો એફ જોઈએ. આપણે એફમાં આપણને શું આપ્યું છે, 4L = 20 અને L ની કિંમત છે 5. પેલા ડાબી બાજુ લખો, આપણને ડાબી બાજુ આપી છે 4L, L ની કિંમત આપી છે 5, તો 4 × 5
चार पंचा वीस, डाबी बाजू जमणी बाजू सरखी मिली गई तो आपणे अहींया शुं लखशुं बराबर चबा। हवे डाबी बाजू ने जमणी बाजू जो सरखी छे तो अहींया शुं लखी शकाय, समीकरण संतोषाय छे, समीकरण संतोषाय छे। जी जोई आपने जी में आपेलू छे बी प्लस पांच बराबर नौ, अने बी नी किंमत आपी छे पांच। पहला डाबी बाजू सौथी पहला लखो तो डाबा बराबर बी प्लस पांच, बी नी किंमत छे पांच तो पांच प्लस पांच, पांच ने पांच दस, अहीं नौ छे आपने, अहीं नौ आपेला छे अने अहीं दस छे तो बने छे सरखा थता नथी तो अहीं लखी नोट इक्वल टू जबा, जबा एटले जमणी बाजू, तो डाबी बाजू जमणी बाजू सरखी नथी तो समीकरण संतोषाय नहीं, तो आपणे लखीए समीकरण संतोषाय नहीं। एच एच में आपने आपेलू छे बी प्लस पांच बराबर नौ, बी प्लस पांच बराबर नौ, अने बी नी किंमत आपेली छे नौ। पहला सौथी पहला आपणे शुं लखशुं डाबी बाजू तो डाबा बराबर बी प्लस पांच, बी नी जगह नौ आपेला छे तो अहीं नौ लखो, नौ प्लस पांच, नौ ने पांच चौद, चलो अहीं चौद मेला, अहीं खाली नौ छे तो नौ ने चौद सरखा थाय न थाय तो नोट इक्वल टू आपणे शुं लखशुं जबा। डाबी बाजू जमणी बाजू सरखी न होय तो समीकरण संतोषाय नहीं, तो आपणे अहीं लखीए समीकरण संतोषाय नहीं। चलो अहीं सुधी खबर पड़ी एच, हवे आपणे जोईए आई। आई नो दाखलो आपणो छे, चलो आई मां आपणने शुं आप्युं छे बी प्लस पांच, बी प्लस पांच बराबर नौ, अने बी नी किंमत आपेली छे चार। पहला आपणे सौथी पहला शुं लखशुं डाबी बाजु तो डाबा बराबर बी प्लस पांच, बी नी जग्याए किंमत आपी छे चार तो आपणे अहीं शुं लखशुं चार, चार प्लस पांच, पांच ने चार नौ, अहीं नौ मळ्या, अहीं नौ मळ्या तो डाबी बाजू जमणी बाजू केवी थई गई सरखी थई गई, तो आपणे अहीं लखशुं बराबर जबा। डाबी बाजू जमणी बाजू होय तो समीकरण संतोषाय छे, तो अहीं लखीए समीकरण संतोषाय छे। आई पछी जे लखे जेमां आपणने शुं आप्युं छे एच माइनस आठ बराबर पांच, अने एच नी किंमत आपेली छे तेर। सौथी पहेला आपणे शुं करशुं डाबी बाजू लखशुं तो डाबा बराबर एच माइनस आठ, एच नी जगह किंमत केटली आपी छे तेर तो एच नी जगह केटली मूकशुं तेर, तेर माइनस आठ, तेर माथी आठ जाय तो पांच वधशे तो तेर माथी आठ जाय तो पांच, अहियां पांच छे अहियां पांच मळे तो डाबी बाजू जमणी बाजू केवी थई सरखी थई तो बराबर शुं लखूं छबा। डाबी बाजू जमणी बाजू जो सरखी होय तो शुं थशे समीकरण संतोषाय छे, तो अहीं लखीए समीकरण संतोषाय छे। हवे जोईए के केमां आपणने शुं आपेलू छे एच माइनस आठ, एच माइनस आठ बराबर पांच, अने एच नी किंमत आपेली छे आपणने आठ। सौथी पहेला डाबी बाजू लखो तो डाबा बराबर एच माइनस आठ, एच नी किंमत छे आठ तो आठ माइनस आठ, आठ माथी आठ जाय तो जीरो वधशे तो अहीया पांच छे अहीया जीरो छे बने सरखा थाय छे नथी तो अहीया लखे नोट इक्वल टू जबा, तो तेथी डाबी बाजू जमणी बाजू सरखी न होय तो शुं थशे समीकरण संतोषाय नहीं, समीकरण संतोषाय नहीं। एल दाखलो जोईए, एल मां आपणने आपेलू छे एच माइनस आठ बराबर पांच, अने एच नी किंमत आपेली छे जीरो। हवे एच माइनस आठ छे तो सौथी पहेला डाबी बाजू लखो डाबा बराबर एच माइनस आठ, एच नी किंमत केटली छे जीरो तो जीरो माइनस आठ, जीरो माथी आठ बात करो एटले माइनस निशानी आवशे, माइनस आठ जवाब आवे छे। अहीं डाबी बाजू जमणी बाजू आपणने पांच आपेली छे, अहीं माइनस आठ मळे छे तो नोट इक्वल टू जबा थया तो अहीं लखीए नोट इक्वल टू जबा। हवे डाबी बाजू जमणी बाजू सरखी न होय तो शुं लखी शकाय, समीकरण संतोषाय
नहीं, तो लखी आप समीकरण संतोषाय नहीं। एल एल पछी आपने आपेलू छे एम, एम मां आपने आपेलू छे पी प्लस त्रण बराबर एक, अने पी नी किंमत आपेली छे त्रण। तो आपणे सौथी पहेला डाबी बाजू लखीए, तो डाबा बराबर पी प्लस त्रण, पी नी किंमत त्रण छे, तो त्रण प्लस त्रण, त्रण ने त्रण छ, अहीं एक छे अहीं छ छे, तो नोट इक्वल टू जबा, नोट इक्वल टू जबा छे तो शुं थशे, समीकरण संतोषाय नहीं। जो बराबर होय तो समीकरण संतोषाय छे, न होय तो समीकरण संतोषाय नहीं। एन आपने आपेलू छे पी प्लस वन सॉरी पी प्लस त्रण बराबर एक, अने पी नी किंमत आपने आपेली छे एक। सौथी पहला डाबी बाजू लखो, तो डाबा बराबर पी प्लस त्रण, पी नी जगह केटला मूकशु एक, तो एक प्लस त्रण, त्रण ने एक चार, अहीं एक छे अहीं चार छे, तो बन्ने सरखा थाय न थाय, तो अहीं लखीए नोट इक्वल टू जवाब, बन्ने सरखा नथी तो तेथी समीकरण संतोषाय नहीं। एन एन पछी ओ, ओ नो दाखलो आपणने आपेलू छे पी प्लस त्रण बराबर एक, अने पी नी किंमत आपेली छे जीरो। तो सौथी पहेला आपणे शुं करशुं, चलो अहीं आपने शू आप डाबी बाजू आपने पी छे पी प्लस त्रण, तो लखीए डाबा बराबर पी प्लस त्रण, पी नी जग्याए जीरो, जीरो प्लस त्रण बराबर शू मळशे त्रण। डाबी बाजू ने जमणी सॉरी अहीं जमणी बाजू एक छे, अहीं त्रण मळी, तो डाबी बाजू ने जमणी बाजू सरखी थाय छे नथी थती, तो अहीं लखीए नोट इक्वल टू जबा, नोट इक्वल टू जबा छे, तो तेथी समीकरण संतोषाय नहीं। तो अहीं लखीए समीकरण संतोषाय नहीं। पछी पी, पी आपने आपेलू छे पी प्लस त्रण बराबर एक, अने पी नी किंमत छे माइनस एक, तो आपणे सौथी पहेला शुं करशुं, डाबी बाजू लखशुं, तो डाबा बराबर पी प्लस त्रण, पी नी किंमत छे माइनस एक, तो पी नी जगह मूकीए माइनस एक प्लस त्रण, त्रण माथी एक जाय तो बे, मोटा पद नी निशानी मोटू पद त्रण छे, त्रण नी आगळ प्लस छे, तो निशानी केवी आवशे प्लस आवशे, अहीं एक छे अहीं बे मळे, तो नोट इक्वल टू जबा, डाबी बाजु जमणी बाजु सरखी नथी, तो तेथी समीकरण संतोषाय नहीं। छेलो दाखलो छे क्यू, आपणे क्यू नो दाखलो जोईए। आपणने क्यू शुं कहे छे, के पी प्लस त्रण बराबर एक, अने पी नी किंमत छे माइनस बे, तो पहेला डाबी बाजु लखो के डाबा बराबर पी प्लस त्रण, पी नी जग्याए माइनस बे प्लस त्रण, प्लस माइनस माइनस, त्रण माथी बे जाय तो एक, एक वच्चे केवा मोटा पद नी निशानी मोटू पद कयुं छे त्रण, त्रण नी आगळ केवी निशानी छे प्लस, तो केवा आवे प्लस, अहीं एक छे अहीं एक छे, तो बराबर जवाब। चलो डाबी बाजू जमणी बाजू केवी थई, सरखी थई, तो तेथी समीकरण संतोषाय छे। चलो आ दाखला में बधाने खबर पड़ी गई, अहीं क्वेश्चन नंबर बे में कोई कोष्टक दोरवानुं नथी, मैं जेवी रीते दाखला गणा छे एवी ज रीते बधाए दाखला गणवाना छे। तो आजनुं होमवर्क आजे करावेला दाखला गणवा, आपणो आजनो होमवर्क, अने बधाए आ दाखला छे ई पोतानी पाकी बुक मां पण लखवाना रहेशे।